क्या आप सूखी खांसी और गले में जलन से हो परेशान? तो आज हम बात कर रहे हैं कोरेक्स डी सिरप के बारे में, जिसमें मुख्य दवा डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन, क्लोरोफिनर्मिन जैसे सॉल्ट प्रेजेंट होते हैं, जो कि सूखी खांसी और गले में जलन वाली खांसी, साथ में गले में जलन हो रहा हो, सर्दी की समस्या हो, उसको राहत देने में हेल्प करता है। काफ़ी अच्छा सिरप है, काफ़ी फेमस सिरप भी है और फाइजर कंपनी का ये काफ़ी फेमस सिरप है। कुछ साइड इफेक्ट ये शो कर सकता है, जैसे नींद आना, चक्कर आना, उल्टी आना जैसी समस्या हो सकती है। आप अपने डॉक्टर की एडवाइस से इस प्रोडक्ट को यूज़ करिएगा। एमआरपी की बात करें तो 170 रुपये में आपको नज़दीकी दवा घर पे मिल जाएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और ऐसा ही कंटेंट देखना चाहते हो तो सब्सक्राइब करें। बाय बाय।